नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज हम बनाएंगे गिलोय का काढ़ा। गिलोय का काढ़ा सर्दी खांसी जुकाम में बहुत फ़ायदेमंद होता है और ये इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है। चलिए काढ़ा बनाते हैं। इसके लिए मैंने गिलोय की कुछ डंडियों को कटिंग करके रख ली यहाँ पे, और तुलसी ले लेते हैं, गुड़ लेंगे, अदरक लेंगे और दालचीनी के टुकड़े लेंगे और लौंग और काली मिर्च लेंगे। मैंने यहाँ गिलोय के डंडियों के ऊपर के छिलके उतार दिए हैं और अब इसको दरदरा हम कूट लेंगे। गिलोय का काढ़ा पीने से संक्रमण संक्रात्मक तत्वों से बचा जा सकता है तथा इसमें मौजूद अदरक से इम्यूनिटी पावर बढ़ता है। इस काढ़े का उपयोग हम बच्चों से लेकर बड़ों तक कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता। बदलते मौसम में सर्दी खांसी जुखाम बुखार कम्फ गले में खराश इत्यादि होते रहते हैं, तो इस समय हमें गिलोय के काढ़े का ज़रूर उपयोग करना चाहिए। तो यहाँ मैं काढ़ा बनाने के लिए एक पीतल का बर्तन लेती हूँ। इसमें 2 गिलास पानी डालेंगे क्योंकि हम यहाँ 2 लोगों के लिए गिलोय का काढ़ा बना रहे हैं। तो यहाँ मैंने पानी डाल दिया है। अब इसको थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। अब हम इसमें गिलोय की डंडियों को जो दरदरी हमने कूटी थी वो डाल देते हैं इसमें। और दालचीनी के 2-3 टुकड़े डाल देंगे और लौंग और काली मिर्च डाल देते हैं और 8-10 तुलसी के पत्ते हैं, ये भी इसमें डाल देते हैं। और थोड़ा इलायची पाउडर डालेंगे और कुटी हुई अदरक डाल देते हैं। ये सब मसाले डालकर गैस को फुल कर देते हैं। 5 मिनट बाद देखते हैं तो पानी बॉईल हो रहा है, तो इसको हम चम्मच से मिला देंगे। इस तरीके से मिलाएंगे और सारे मसालों को मिक्स कर देंगे। अब इसमें थोड़ा सा गुड़ डालेंगे। यहाँ हम चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे और ढक्कन लगा देंगे। आधा चम्मच शहद डालते हैं और इसको अच्छी तरीके से मिला लेंगे। ये देखिए, अब इसको पकने दीजिए और इसे तब तक पकाना है जितना कि हमने पानी लिया था वह आधा नहीं रह जाता है। दोस्तों इस काढ़े को रात को सोते समय पिया जाए तो ये बहुत ही असरदायक होता है। गिलोय सर्दी खांसी जुखाम में बहुत ही फ़ायदेमंद औषधि हैं। इसके अलावा डायबिटीज़ और मोटापा को भी दूर करती हैं और हमारी इम्यूनिटी पावर बढ़ाती हैं। गिलोय के काढ़े का प्रयोग करने से सर्दी में सर्दी नहीं लगती और गर्मी में गर्मी नहीं लगती। और अगर आपकी बॉडी में प्लेटलेट्स की कमी है तो इसके लिए तो ये रामबाण है। तो दोस्तों हमारा काढ़ा यहाँ तैयार हो रहा है। मसाले अच्छी तरीके से बॉईल हो रहे हैं। ये हल्का ब्राउन हो गए हैं। अभी इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। ताकि अच्छी तरीके से पक जाएं। और बीच बीच में ऐसे चम्मच से मिलाएंगे।
तो दोस्तों काढ़ा बन गया है और गैस को ऑफ कर देंगे। और इसको गुनगुना होने के लिए रख देते हैं। ये ना ज़्यादा गर्म होना चाहिए और ना ही ज़्यादा ठंडा। यहाँ ये गुनगुना है तो इसको एक गिलास में छान लेते हैं। और इसको एक साथ नहीं पीना, जैसे चाय पीते हैं उसी तरीके से सिप सिप पीना है। ये देखिए। तो देखिए दोस्तों, गिलोय का काढ़ा तैयार हो गया है। और अगर आप चाहो तो इसमें नींबू का रस भी मिला सकते हो टेस्ट के अनुसार। तो इस तरीके से ये बनकर तैयार हो गया। तो दोस्तों, अगर आपको ये गिलोय का काढ़ा पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट करना मत भूलिए।